Hello everyone, welcome to another Fan to Play Fantasy match preview. This is for the third ODI between India and Australia, and we have Nikhil bhai with us to tell you all about this decider. And Nikhil bhai, what do you think about this game? How is it going to pan out and who's going to win the series? पहले तो थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर ट्यूनिंग इन. काफ़ी फगेटफुल गेम था पिछला वाला, पर पर्सनली नहीं था थोड़ा, क्योंकि स्टार्क सर कैप्टन थे और मिचेल मार्श वाइस कैप्टन थे, तो अच्छी मिनी जेल मिल गई वहाँ पे. बट अगेन दैट इज़ द थिंग, वो कॉम्बिनेशन जो होता है क्लासिक ओपनिंग बॉलर ओपनिंग बैटर को बनाने का, वो WPL में भी काफ़ी चल रहा है और मुश्किल से इसमें भी चल गया. बट वो हर बार नहीं होगा, तो वो चीज़ को भूल के टीम बनाना बहुत ज़रूरी है. और वेन्यू भी ऐसा है जो इंडिया को ज़्यादा सूट करता है. सूट वाइजैक का भी करना था, पर बारिश हो गई तो बॉल घूमने लगा, और फिर जब बॉल घूमता है तो सब घूम जाते. तो आई थिंक दैट इज़ द सेम थिंग जो यहाँ पे भी ध्यान देखना पड़ेगा. चेन्नई में मैच है, वेन्यू कंडीशंस के बारे में बात करेंगे, बट आई होप इवन मैच हो और ऐसा ना हो कि जो साइड पहले बॉलिंग कर रही है उसके लिए इतना ज़्यादा एडवांटेज हो कि फिर अगर आप वहाँ पर फंस गए तो फिर वापस आने का थोड़ा हार्ड हो जाएगा. तो let's see how that goes along and hope we have a good game. Yes, interesting game in store for all of you. Ensure that you download the Fan to Play app. The link is in the description, and ensure you hit the like button before you start watching this video. Now let's get to the venue conditions for this game. So venue conditions for this game, and maybe a possibly another classic Chennai track with the Chennai team coming home also soon. I'm sure they're prepping in that regard itself, and so we are for now expecting a track that should get slower as the game progresses, and hence spin to win should probably be the formula. Nikhil bhai, any additional or other any inside inputs on what you have about this pitch? My answer is same, no difference. Main kafi time se ye use karna chah raha tha to wo bhi ho gaya. पर देखिए, ये वापिस से एक अजम्पशन है. आप अज्यूम करते हो कि ट्रेडिशनली ये होता है चेन्नई पे, तो स्पिन विकेट होनी चाहिए, असिस्ट वैसा होना चाहिए, पर सीम को भी शुरू में मूवमेंट हमने हर गेम में देखी है कि थोड़ी होती है. तो चेन्नई में हमें एक गेम पता भी है जहाँ पे शुरू में बहुत मूवमेंट थी और वापस तीन चार जल्दी चले गए, तो उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे. बट कीप इन माइंड व्हेन यू मेक मल्टीपल कॉम्बिनेशन, तो पिच रिपोर्ट ऊपर नीचे सब देखना कि वेदर कैसा है, पिच कैसा है. लाइट ग्रीन है, डार्क ग्रीन तो नहीं होगा, पर ड्राई है तो फिर आप स्पिनर्स को वैसे लेके जा सकते हो. सो ओवरऑल आई थिंक कॉम्बिनेशन आपका टिल्टेड रहेगा मोस्ट टुवर्ड्स द बॉलर्स, और ऐसे बैटर्स को लो जो आपको लगता है कि स्पिन को डिसेंटली खेल सके. आपको क्विक रेट पे नहीं खेलना, बट डिसेंटली खेलना. राइट, दैट्स अ हिंट फॉर यू ऑन व्हिच ऑस्ट्रेलियन ओपनर यू शुड ड्रॉप. एंड नाउ लेट्स लुक एट द बेस टीम फॉर दिस गेम. So base team for this game, and before we look at the base team, which for some reason is not appearing on the screen, and looks like we have a technical hinge there. So let me get back on that point. Nikhil bhai, are you? Just let me know when you're able to see the screen. See the screen. And I can see the screen. You can see the screen now. Okay, great. So before I get to the team for this game, ensure that all of you join these guaranteed contests. There's some bonus that's open for you to use on joining these contests. So ensure that you do that right away. 10% bonus usable and 200% bonus on your first deposit. Now let's look at the team that we can make. First up, we'll start obviously with the keeping section. And here, KL Rahul is your best choice, and hence we'll opt for him. And then in the batting section, you have some good choices. Mitchell Marsh, Steve Smith, Virat Kohli would be the most obvious ones based on the kind of form that they have shown till now. Nikhil bhai, any other inclinations or someone else that you would like to try? So, dekhiye, jo teen aapne naam liye, sabhi ke team mein honge. And this is where your visualization ya gut feel kaam aane wala hai. Aapko koi aur ek batter to lena padega mere hisab se. Depending on how you feel the game will happen. मुझे लगता है ये गेम ऐसा है जहाँ पे पावर प्ले में बैटिंग शायद इजी हो थोड़ी, और फिर इट गेट्स टफर टू बैट एज द गेम गोज अलोंग. पर अगर इसका देखो, देयर आर टू वेज टू थिंक अबाउट इट. यूजुअली होता ये है कि पावर प्ले में बैटिंग मुश्किल है और फिर इजी हो रही है. अब मुझे लग रहा है चेन्नई शायद ऐसा वेन्यू हो जहाँ पे पावर प्ले में शायद बैटिंग ईजी हो, बाद में टफ होती जाए. तो जो भी आपका विजुअलाइजेशन है, अगर पहला है कि बैटिंग पावर प्ले में हार्ड है, तो डोंट टेक रोहित एंड गिल. पर अगर आपको लगता है कि नहीं, पावर प्ले में बैटिंग ईजी होगी, तो फिर आप रोहित और गिल में से किसी एक को लो, और फिर वैसे प्लेयर को लो जो आके अच्छे फॉर्म में लगा है, जैसे KL राहुल हो गए, उनको तो आप पिक में टीम में डेफिनेटली पिक करो. तो
वो विजुलाइजेशन को देख के पिक करना अमंग द ओपनर्स, क्योंकि स्मिथ, कोहली और मार्श सभी की टीम में होंगे. यू कुड टेक एन अर्ली रिस्क ऑन मार्श इज वेल, पर आपको पता है वो जिस फॉर्म में है, एक दो लप्पे लग गए और नहीं आउट हुआ तो फिर वो लंबा मारेगा. तो दैट इज द रिस्क दैट यू हैव टू रन रनिंग. पर अगेन कंप्लीटली अपनी विजुलाइजेशन पे जाओ. ऑलराउंडर अगर ज्यादा वैल्यू दे रहा है तो वहां से रिटर्न आने के चांस भी ज्यादा है. Yes, absolutely. So the hint that I gave you turned out to be true in this section. In the all-rounders, we have gone with Jadeja, Hardik and Akshar. Very clear reasoning. Stoinis and Green have bowled more at points. At some points, not bowled at all. Stoinis, I think in the last game, didn't bowl or barely bowled from what I can remember. Yeah. So hence, we've opted for the chaps who are likely to bowl more and bat in an important position. While in the bowling, we are going to go with Stark, Siraj, Kuldeep and Zampa to wrap up the team. Yeah. Nikhil bhai, what are your thoughts on someone like Ellis and the pitch helping him hold up with the kind of change-ups that he has? Is that going to actually help him on this sort of track? Bilkul. So, dekho, ye ek question hai mere liye, even with Shami. Kyunki now he is somebody who is hitting the stumps, getting wickets in bulk. So, Nathan Ellis aur Shami dono aise bowler hain jin pe aapko स्पेसिफिक सिनेरियो में रिलाय करना पड़ेगा. अगर आपको लग रहा है कि स्पिन विकेट ज़्यादा नहीं होगा, पेस को फिर भी मदद मिलेगी, तो यो लोग एंड ओवर में डालेंगे. तो इन दैट केस मे बी यू कैन ड्रॉप वन ऑफ सिराज और जैम्पा और कुलदीप, होपिंग के भाई अगर ये लोग एक विकेट ले रहे तो वो दो लें. सो ये लॉजिक के साथ आपको जाना पड़ेगा, क्योंकि अगर एलिस ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करती है तो एलिस दो से तीन विकेट लेके जा सकता है इजिली विदाउट इवन टेकिंग टू मच एफर्ट. और स्टार्क भैया तो विकेट फ्री में ले, बटन दबा के विकेट ले रहे, तो उनको तो टीम में ड्रॉप करने का सेंस नहीं. बट यू कैन रोटेट बिटवीन सिराज, कुलदीप और जैम्पा भी इतने इफेक्टिव लगे नहीं है टू बी वेरी ऑनेस्ट इन जो दो मैचेस हमने देखे हैं अब तक. तो इंडिया हैव प्लेड हिम ऑफ रिसेंटली, पर उनके सबसे ज़्यादा विकेट्स भी इंडिया के खिलाफ आए. तो इट्स अ ट्रिकी कॉल, पर पूरा कंडीशन बेस्ड है. हमने स्पिनर्स को ज़्यादा बैक करा है, हमने अक्षर को लिया है, जडेजा को लिया है और हार्दिक को भी लिया है, जिसकी इतनी ज़्यादा बैटिंग भी नहीं आई है और आई है तो ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए और बॉलिंग इतनी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं लगी. अच्छा स्पेल डाला है बीच बीच में, तो काफ़ी मिडलिंग गेम है, बट गुड गेम टू बैक योर गट फील, क्योंकि अगर वो गट फील चल जाता है तो यू कुड गेट अ वेरी हैंडसम रिवॉर्ड्स इन टर्म्स ऑफ द रैंक्स दैट यू गेट इन अक्रॉस ऑल लीग्स, स्मॉल लीग हो या मिड लीग. Yes, absolutely. That's the formula of the game right there for you. Now we'll understand the formula of the captain and vice captain for this game. Yes. Go for it, sir. Please. तो देखिए जो आपको बेस्ट टीम में दिखे हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन, वो काफी ज्यादा बायस फेवर चेन्नई के साथ है. तो जडेजा वहां पे आपको स्मॉल लीग में रिकमेंडेशन दिखे कैप्टन के. तो देखिए यू हैव टू बी वेरी स्मार्ट, पहले बॉलिंग कर रहे हैं, ड्राई डेक है, तो जडेजा बिकम्स ए वेरी वैल्यूएबल पिक फॉर यू टू ट्राई. पर उनकी बैटिंग आएगी क्या? यू वुड होप नॉट. तो वो कॉल आपको लेना है कि अगर इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तो उनकी बैटिंग वैसे स्पिन इतनी अच्छी नहीं है कि वो रन ज़्यादा मारे, वो टिक के खेल सकते हैं. सो दैट इज़ द वन लॉजिक दैट यू हैव टू अप्लाई फॉर रवि. हार्दिक तो सबसे सेफेस्ट ऑप्शन है, हार्दिक और स्टार्क जो हमने पिछले गेम में डिस्कस करा था. तो आई थिंक दोज टू विल स्टे. इसके अलावा मैं ग्रैंडिंग में वापस उन्हीं प्लेयर्स को बैक करूंगा जिन्हें पहले किया था. रोहित का रिकॉर्ड यहाँ पे ज़्यादा बूस्टिंग ना हो, बट ही हैड अ वेरी गुड सेंचुरी एट दिस वेन्यू अगेंस्ट इंग्लैंड. तो आई एम होपिंग के कंडीशन टफ भी हो तो ही फाइंड्स अ वे आउट एंड स्कोर्स अ बिग वन. तो रोहित इज माय पिक फ्रॉम इंडिया. अगेन लॉजिक मेरा वही है, ओपनिंग से वो स्टेबल खेल के बड़ा स्कोर करने चाहिए. एंड विद द बॉल जैसे मैंने कहा नेथन एलिस का नाम ऑलरेडी एक बार हम ले चुके थे, तो उसी सेम सिनेरियो में यू कैन डेफिनेटली ट्राई नेथन एलिस और एडम जाम्पा तो है ही. तो आई थिंक दीज टू रिमेन द की पिक्स, रोहित एंड एडम जाम्पा एंड स्लैश नेथन एलिस. इसके अलावा कोई चेंज होता है, एक्स्ट्रा स्पिनर अगर एस्टिन अगर खेल जाता है तो इंडिया चैरिटी कभी कभी कर देती है, तो दो तीन विकेट उनको दे दें, 20-30 रन मार लें, तो पर्थ कोचेस फैंस को पता है क्या होता है. Yes, all of us have seen enough of that at Optus, but anyway, that is Nikhil bhai's pick summed up and quite well at that. And rain threat for tomorrow's game possible, but at least the Wednesday looks clear apart from the other days, which obviously means sun will be the god for tomorrow. And if sun is the god, then Surya is the king. And I'll back him one more time going for Surya. I it
two golden ducks, but I'll not say just too much. हाँ, और मैं ये ताली अच्छे पिक के लिए भरा था, ये नहीं बोला था कि भाई मैं उनके पिक पे हंस रहा हूँ. तो जस्ट टू बी क्लियर टू पीपल, तो लोग बोलेंगे कि ये हंस रहे तो इनको ग्रैंडली पिक बनाओ. देखो लॉजिक है, एंड सूर्यास गॉट बट अर्ली. मे बी द लॉजिक इज नाउ ही इज लाफिंग सो सूर्या विल वर्क टुमारो बिकॉज दैट्स द हाँ लॉजिक दैट्स आवर वुड लास्ट टाइम. भाई, जिसको आपको लगता है चलेगा बनाओ, हम ऐसे ही वी जस्ट हैव फन एंड इट्स नॉट टू पुल इच अदर डाउन. तो यस प्लीज सूर्या, सॉरी टू डिस्टर्ब सूर्या, गुड गुड पिक फ्रॉम इंडिया. यप Yes, Surya, and I think in these kind of conditions, जहाँ पे I don't think कि Stark का ball इतना fast आना चाहिए सीधा pads पे, it should take 1 or 2 milliseconds more, and that will go straight down the ground for four. So, Surya is my first pick from this team, and I think from Australia, from what I heard about Maxwell, it was only a niggle and he only pulled up bad. So there is a probability that he'll come back, and on this ground, if he comes back, he'll bowl a sizable amount of overs. I think, especially. If he's second spinner and Agar does not come in, so my pick from Australia, provided he plays, is Glenn Maxwell. बिल्कुल, देखिए काफ़ी फेयर एंड ऑब्वियस पिक्स हैं, पर गेम बहुत बढ़िया है फॉर मल्टीपल कॉम्बिनेशंस फॉर यू टू ट्राई आउट, क्योंकि अब तक जो दो गेम है देव प्लेड आउट वेरी वेरी सिमिलरली येट हैड डिफरेंट हीरोज. तो अगेन बैक द फॉर्म गाइस, रोटेट द मल्टीपल ऑप्शन जो हमने बताए आपको, एंड यस हैव अ ग्रेट गेम. एंड प्लीज अगर आपको कॉन्टेंट आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें चैनल को जहाँ पे भी आप देख रहे हो, और शेयर करें ताकि हम सब साथ में ग्रो हैं, ग्रो करें, एंड वी कैन कीप डूइंग दिस मोर. Yes, absolutely. Always do that. And Nikhil bhai, ek jersey giveaway kar de. Last ODI before we get to the big season. So let's do one बिल्कुल jersey सर, giveaway game. जो So हुकुम, जो हुकुम. much much populated GL pick of mine. Lot of talk. So I am happy to put the question in that regard itself. How many runs will Surya Kumar Yadav score in this match? And I have written 0 points, but sorry, it should be 0 runs. So now you give me the example in the comments on how many runs you think he'll score in this game. Nikhil bhai, tell us how many runs you think he'll score. ये तो देखो सर ने काफ़ी अच्छे से रिवर्स जिंक्स कर दिया कि 0 points, उसके आगे 50 भी हो सकता है, 100 भी हो सकता है. तो आई थिंक मुझे लगता है शायद ऐसा हंच आ रहा है कि शायद दे में चेंज इज बैटिंग पोजिशन और व्हेन ही इज आउट टू बैट, तो शायद वो नंबर 4 पे नहीं और नंबर 5 पे आए, या ऐसे टाइम पे आए जब इंडिया को क्विक रन चाहिए एंड नॉट एज अपोज टू स्टेइंग एट द विकेट. तो आई थिंक इन दैट सेंस होपफुली दे यूज हिम वेल, तो आपको अच्छी 50 तो दिखी जानी चाहिए. होप Yes, that's all provided he plays this game. If he does not play, yeah. then this question is null and void. All your answers acceptable till 1:30 p.m. till the game starts. So yep. We hope all of you have a great game. Ensure you hit the like button before you leave. And thank you so much for tuning in. Ensure you subscribe to the channel, whichever one you're watching this on. We love both equally. Yeah. See you all soon for the next one. See you. Take care.